We are the Gujarat Technological University. Since its inception over a decade ago, GTU has been empowering young and curating minds to realize their true potential. Over 4 lakh inspired students are enrolled with one of the premier academic universities in India. With more than 450 affiliated colleges in its fold operating across 5 zones of the state, GTU, the International Innovative University, your place to move forward. So now, first, before we start with the JSF, what we need to do is, okay, now, is it visible to everybody? Okay, fine. So, now first we will start with the basic introduction of JSF, because most of you are having a problem of understanding the JSF and what do you mean by MBC web. So from your advanced Java syllabus, the unit number 5, 6 and 7, all three are 3 different frameworks which are using in advanced Java right now. So having the particular object, they have created this framework for specific object. Like if you talk about Java server space, so the main problem with Java software development is that Java extensive features like inheritance, so polymorphism, there are so many things that you can develop multi-tier or multi-tier architecture software. But the main problem with the Java is that Java does not provide you a better UI. So ultimately, when you see the website today, it is made up. Hello. So currently, when you see the websites which are made in PHP, JavaScript, or other type of technologies, so the UI is so much interacting with the user. User can easily understand. And they can also see the different type of high resolution graphics. Now, this kind of graphics and other kind of UI is not available in Java, because if you want to create a simple architecture, a simple software window, so it takes lots of or number of hundreds of lines of code in Java. So, if the programmer's task is easier, they have developed a specific type of UI. And that is Java Server Space. So Java Server Space is the one kind of framework to help developers develop simple UI, less amount of code, and in a faster environment. हमने already देखा था Java Server Pages के अंदर you can create your own button and different text. So Java Server Space is one step ahead of the JSP. JSP you cannot get too much detail. Right, but if you require the specification, you want to integrate more graphics, so that time it's better to use Java Server Space rather than the original JSP. So Java Server Space is one of the frameworks which is specifically designed for UI development for Java applications. Right? We have already covered the Hibernate. So Hibernate is specifically designed for what? Simply Java. Your database technology. So ultimately database technologies are performing and they are following the SQL architecture rather than you as compared to if you look out the OOPS languages like Java. So Java having a different architecture, which is a class and object. So there is no middle tier between the object oriented technology architecture and the SQL technology architecture. So that's why it requires ORM. So ORM is the object relational mapping. So that's why they have created the hyperconnect, right? And the last but not least,
that is called as Spring MVC. A Spring MVC is specifically developed to develop a Java as a application, right? Like अभी हम Android use कर रहे हैं तो Android के अंदर जो भी हमारी application होगी, sorry, जो भी हमारा software होगा, it is a one kind of mobile application. So in mobile application development, it is much more easier than your three-tier architecture or enterprise software. So in Spring MVC, they try to do what? They are converting the enterprise architecture applications into the mobile application or simple application. So it will be easier for programmer to debug those things. It will be easier for programmer to develop such a lengthy code within a short amount of time. And most of the things are there already given in Spring MVC. So in Spring, you do not need to create the lengthy process which we are currently following to develop any particular code. So we are not going into the detail of MVC right now. So first we'll see what do we mean by JSON and why we need the JSON. So first, okay. So now JSON is one type of MVC web framework. Now all of you are already aware about the MVC framework. In .NET you have already learned the MVC framework. So if you are still not aware about the MVC web framework, I will just give you the summary of MVC. MVC is nothing but what it is called as Model, View, and Control framework. Right? Now, what is the Model, View, and Control framework? Currently, you have seen that whenever you are trying to write down any Java code, JSP, or any example, so what we are doing, we write down our HTML code, we write down our JDBC code, plus we write down our logic, all the three things together in a single program. So take a simple example. If you have a single or simple program, suppose if you are trying to develop a larger or a big software, and if you are trying to write down your HTML or UI code, your logic, as well as your database or JDBC code in a single program, so it will be not easier for any person to find out and debug that code. If you are changing a single line of code, it will not affect only UI. Agar aap UI mein suppose ki koi ek line change karte ho, so it will affect the entire program. So your entire program or entire function will not work, right? So this problem occurs number of time in earlier days. So that's why what they have found, ki rather than write down everything within a single space, what we can do here, we can just divide this. So unhone kya kiya? They have created three different layers. First thing, whatever that is called as MVC. So MVC ka full form hai Model, View and Control, right? So model mein kya aata hai? Jo bhi aapka database hoga, so that is a one kind of structure, SQL structure. So that is they have called as a model, right? Next is ki jab bhi koi user interact karega aapke web software ke saath aur web application ke saath, so it will be done by HTML code or web application code. So that is called as UI. So here, जो भी आपका UI का code होगा, HTML हो, JavaScript हो, or any other particular front end, right? So that is called as view. View means the user can see that thing, user can interact with that thing, and ultimately your MVC framework will interact with the user using the view. अब सबसे last में बता कि where is your actual code or logic will reside. आपका जो logic होगा program का वो कहाँ पे होगा? So for that purpose, they have created a special program which is called as controller, right? So this is called as MVC, Model, View, and Control. Model means database, View means your UI, and the last thing, controller, are the program or the logic which using controller, you can do both the things. Controller is the program which can interact with the model and always remember, model or view कभी भी एक दूसरे के साथ interact नहीं करेंगे. They are interacted to the controller. So controller is the main part of MVC system. Okay? So now we will see that why they are using the JSF. What are the advantages of JSF? So सबसे पहला आता है कि in JSF, once you created any UI component, suppose क्या आपके पास आपके आपके ने तो already एक screen create की है जहाँ पे आपके पास button है
लाइक यू हैव सीन दैट थिंग इन नंबर ऑफ डेस्कटॉप एप्लीकेशन. जब भी हम कोई डेस्कटॉप एप्लीकेशन ओपन करते हैं, टेक अ सिंपल एग्जांपल ऑफ माइक्रोसॉफ्ट वर्ड और माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट. सो इन अर्लियर टाइम व्हेन यू सी द होल विंडो, यू कैन सी दैट की राइट हैंड साइड ऊपर वहाँ पे तीन पर्टिकुलर साइन और जो बॉक्स है वो कॉमन है, मिनिमाइज बटन, मैक्सिमाइज बटन, क्लोज बटन. सेम वे द लेफ्ट हैंड साइड जो हमें वहाँ पे मेन्यू दिखा है, फाइल, होम, इंसर्ट, डिजाइन, ट्रांजेक्शन, तो ऐसे ही वहाँ पे भी मेन वर्ड में भी रहेंगे. बट मोस्ट ऑफ आर सेम, बट सम ऑफ देम आर डिफरेंट. बट जो ओवरऑल आर्किटेक्चर है इट विल बी द सेम. तो जेएसएम यहाँ पे हेल्प क्या करता है आपको कि सपोज आपने इस टाइप का एक यूआई कंपोनेंट एक बार डेवलप कर दिया, तो यू कैन रीयूज द सेम कंपोनेंट इन नंबर ऑफ अदर प्रोग्राम. तो जब भी आपको कोई प्रोग्राम डेवलप करना होगा तो दैट टाइम यू कैन डायरेक्टली यूज द सेम यूआई कंपोनेंट विच यू ऑलरेडी डेवलप. तो आपको हर एक बार नया कंपोनेंट डेवलप करने की जरूरत. दिस इज सिमिलर टू व्हाट, जब भी हम प्रोग्राम के अंदर, जैसे कि अगर हमने कोई वेरिएबल ले लिया पाई, राइट, तो पाई ऑलरेडी हम जब भी कहीं पे भी प्रोग्राम में एक बार हमने डिफाइन कर दिया, तो व्हेनेवर वी नीड दैट थिंग वी कैन जस्ट कॉल दैट पाई, राइट. तो हमें हर एक बार उसको डिफाइन करने की जरूरत नहीं है, एक बार डिफाइन कर दिया एज मेनी टाइम्स एज वी वांट. तो दिस इज वन ऑफ द मेन एडवांटेज ऑफ जेएसएम. अब इससे क्या होगा, इससे एक चीज होगी कि जब भी आपको कंपोनेंट को आपको फिर से डेवलप नहीं करना पड़ेगा तो आपका वो टाइम बचेगा, प्लस इट विल ऑल्सो सेव यू लॉट्स ऑफ अदर ट्रबल. जब भी आप फर्स्ट टाइम कोई यूआई कंपोनेंट डेवलप करते हो तो देन यू हैव टू टेस्ट नंबर ऑफ थिंग्स. तो एक बार अगर आपने उसको डेवलप कर दिया, आपने टेस्ट कर लिया, तो सेकेंड टाइम इट विल रिड्यूस योर टाइम इन टर्म्स ऑफ डेवलपमेंट और इन टर्म्स ऑफ टेस्टिंग, ये दोनों में आपका टाइम कम है, राइट. सेकेंड जो उसका एडवांटेज है, दैट इज कॉल्ड एज मेकिंग ईजी डेटा ट्रांसफर बिटवीन यूआई. और जनरली when we are having the html pages, number of html pages, agar mujhe ek html page mein se koi data lena hai aur dusre mein utilize karna hai, so that time it will be so much difficult task, but not in html pages but in generally other ui components. so in js unhone kya kar diya, here everything is connected with the mvc. that's why aapke jo bhi ui component mein data transfer hoga, ki ek data sendne ke liye dusre component mein aap use karna chahte ho, तो ये डेटा ट्रांसफर यहाँ पे बहुत ही इजी है एज कम्पेयर टू विदाउट जेएसएम. अगर जेएसपी में आप ये डेटा ट्रांसफर देखोगे तो यू नीड टू राइट डाउन लॉट्स ऑफ लाइन ऑफ कोड. तो जेएसएम में आपको ये करने की जरूरत नहीं है. व्हाई? बिकॉज यहाँ पे एमवीसी. नेक्स्ट, दिस इज वन ऑफ द मेन एडवांटेज ऑफ जेएसएम, मैनेजिंग यूआई स्टेट अक्रॉस मल्टीपल सर्वर रिक्वेस्ट. नाउ व्हाट इज दिस मीनिंग ऑफ मैनेजिंग यूआई स्टेट अक्रॉस मल्टीपल सर्वर रिक्वेस्ट? तो अभी आपने देखा होगा कि जनरली वी आर जस्ट कंज्यूमिंग दैट कि आपका जो वेब एप्लीकेशन है वो किसी एक सर्वर से एक ही रिक्वेस्ट को एंटर करता है. बट नो, वी हैव सीन दैट कि जब भी हम कहीं पे भी जीमेल के अंदर लॉग इन करते हैं, राइट, तो बाय डिफॉल्ट वी ओपन योर जीमेल अकाउंट. बट जब भी हमारे पास वहाँ पर ऑप्शन है कि वी कैन ओपन द ड्राइव, वी कैन ओपन द गूगल मीट, वी कैन ओपन द गूगल क्लासरूम, तो यहाँ पे हर एक जो आप एप्लीकेशन वहाँ पे देख सकते हो, हर एक एप्लीकेशन का सर्वर डिफरेंट है. तो इफ यू आर यूजिंग ड्राइव तो गूगल ड्राइव के लिए अलग सर्वर होगा, इफ यू आर यूजिंग गूगल मीट तो उसके लिए एक अलग सर्वर होगा, राइट. सो यहाँ पे आपको हर एक बार लॉग इन करने की जरूरत नहीं है. वंस यू हैव लॉग इन, व्हेन यू क्लिक ऑन दैट पर्टिकुलर आइकन, तो ऑटोमेटिकली ये एक सर्वर की जो लॉग इन और पासवर्ड है, आपकी इंफॉर्मेशन है, इट विल बी शेयर्ड विथ ऑल द सर्वर. सो दैट्स वाई वी डोंट नीड टू एंटर अवर पासवर्ड इन ईच एंड एवरी एप्लीकेशन. अल्टीमेटली आपका जो सर्वर होगा वो क्या करेगा, जब भी आप क्लिक करोगे किसी दूसरे आइकन पे, तो ऑटोमेटिकली इट विल शेयर योर पासवर्ड एंड योर स्टेट, कि अगर आप लॉग इन स्टेट में हो तो वही स्टेट वो आगे फॉरवर्ड कर दो. इससे मल्टीपल लॉग इन आप एक साथ कर सकते हो यूजिंग द सिंगल पासवर्ड, राइट. उसके बाद है फोर्थ वन, इनेबलिंग इम्प्लीमेंटेशन ऑफ कस्टम कॉम्पोनेंट. नाउ दिस इज वन ऑफ द अनदर एडवांटेज ऑफ जेएसएम. जनरली क्या होता है कि जो भी आपके पास यूआई के आपके पास फ्रेमवर्क है या तो फिर टूल्स है, तो दे आर हैविंग देयर ओन लाइब्रेरी, जहाँ पे आप खुद के पर्टिकुलर आइकॉन्स एंड ऑल द अदर थिंग्स यू कैन क्रिएट. बट वहाँ पे लिमिटेशन आपकी आ जाती है ड्यू टू द पर्टिकुलर लाइब्रेरी, राइट. आप कोई खुद से कोई अगर आपको कोई डिजाइन करना है तो दैट यू कैन नॉट. बट इन जेएसएस
they have also given you this kind of applicability ki yahan pe aapko uske custom component bhi bana sakte so according to your application you can build your own custom component generally 90% of libraries are not allowed for custom components wahan pe aap custom tag bana sakte ho but today components nahi bana so JSF is one of the less number of framework which allowed you to create custom components right uske baad aata hai wiring client side event to the server side application so what is this jab bhi aap kabhi bhi JSF mein ya kisi bhi framework ke andar data means program likhte ho so ultimately there are two type of programming ek hota hai server side program right jahan pe server ka code aap likhte ho that is the java code दूसरा होता है क्लाइंट साइड कोड तो क्लाइंट साइड कोड क्या होता है इट विल बी योर एचटीएमएल पेज और यूआई जिसके थ्रू आपका यूजर के साथ आपके एप्लीकेशन के साथ कनेक्ट करेगा राइट सो नाउ जेएसएफ यहाँ पे जनरली क्या करता है कि हमें दोनों के बीच में हमारे पास हमने देखा था थर्ड सॉलिड तो सॉलिड में हम क्या करते थे कि एक बार यूजर ने कोई वैल्यूज दे दी हमने एक सिंपल एग्जाम्पल देखा था कि यूजर दो नंबर एंटर करता है and we will find out which one is the maximum number so wahan pe jo user ne data enter kiya hai wo html page right but hum kya karte hai us data ko lete hai java mein lene ke baad okay next java mein usko lene ke baad hum usko kya karte hai first we store that number into our variables and then we will find out which one is maximum number aur jo final output rahega वो हम फिर से किसको सेंड करते हैं एचटीएमएल पेज राइट तो यहाँ पे क्या हो रहा है बीच में आपको एवरी टाइम यहाँ पे जो आपका सर्वर साइड कोड है राइट जावा का कोड एंड जो आपका क्लाइंट साइड कोड है विच इज कॉल्ड एज एचटीएमएल तो इन दोनों के बीच में तो सिंक्रोनाइज नहीं आपको वहाँ पे बीच में उसको चेंज करना पड़ेगा डेटा को जो आपका वहाँ पे एचटीएमएल में होगा वो टेक्स्ट डेटा है यहाँ पे जावा में आपका डेटा होगा वो स्पेसिफिक वेरिएबल में तो हमें उसको चेंज करना पड़ता है so lots of things you have to write it down right but due to JSF it provides both the server code and client code ye client aur server ke beech mein jo hamara code hai ye dono ko interact karta hai so most of time you don't need to change or you don't need to convert one data into another type of data so this is one of the another advantage of JSF and so the last but not least good separation of logic and presentation right JSF ka main advantage kya tha ki they want to separate both the things presentation which is the UI component and the logic so in dono ko unka main kaam tha in dono ko alag karna that's why they have created the JSF so JSF ke andar ye dono part काफी different hai it means what agar aapka UI mein koi bhi problem hai so the code of the UI will be separated right to wahan pe agar aap koi bhi change karoge so it will not affect your logic सिमिलर वे वाइस वर्सा लॉजिक में अगर आप कोई भी चेंज करते हो तो उसके इफेक्ट आपका यूआई में नहीं पड़ेगा सो दिस इज वन ऑफ द मेन एडवांटेज ऑफ जेएसएफ नाउ एवरीबॉडी अंडरस्टैंड व्हाट आर द एडवांटेजेस ऑफ जेएसएफ एनीबॉडी हैविंग स्टिल डाउट इन एडवांटेजेस हेलो कैन यू हियर मी प्रॉपरली okay so advantages of JSF is clear okay fine so now we will move forward with the MVC so most of you are not having the understanding of the what is the actual MVC so here in JSF we have the first MVC architecture so what is this MVC architecture that we need right now first of all MVC architecture are having this three main thing. Fine so here you can see that here we are having view model and controller ab har ek ke upar wahan pe there is some text which is written now view ka meaning kya hota hai ultimately as I told earlier view hota hai that is your html page or the front end जिसके थ्रू यूजर आपकी वेब एप्लीकेशन यूज करेगा राइट सो रिलेटेड टू दैट इन जनरल टर्म इन प्रोग्रामिंग टर्म इज
यूजर इंटरेक्शन, यूजर जिसके थ्रू इंटरेक्ट करेगा दैट इज द यूआई। तो यूआई का जो भी लॉजिक रहेगा दैट इज कॉल्ड एज, दैट्स व्हाई यहां पे ग्रीन बॉक्स के ऊपर लिखा हुआ है यूआई लॉजिक। राइट हैंड साइड यू कैन सी दैट द मॉडल। नाउ व्हाट इज दिस मॉडल? मॉडल इज नथिंग बट व्हाट मॉडल इज स्पेसिफिकली फॉर योर जो आपका डेटाबेस रहता है प्लस आपके जो क्लासेस। राइट, सो दिस आर द मॉडल। दिस मॉडल आर स्टोर्ड इन अ सेपरेट, हमने ऑलरेडी हाइबरनेट में लास्ट टाइम देखा था कि हाइबरनेट में हमारा जो डेटाबेस होता है दैट इज इन एसक्यूएल, तो वहां पे टेबल रहता है। नाउ सिमिलर वे जावा के अंदर उसको सेपरेटली स्टोर करने के लिए देखा था वहां पे जावा बीन्स हम डेवलप करते हैं, जावा क्लासेस। राइट, सो अल्टीमेटली यहाँ पे मॉडल इज नथिंग बट मॉडल इज अ जावा क्लासेस प्लस योर डेटाबेस। राइट, जहां पे आपका डेटा एक्चुअली स्टोर हो, सो दिस थिंग्स आर कॉल्ड एज मॉडल। नाउ द मेन पार्ट that comes under here, that is this blue color box, that is called as controller. Now you can see the arrows here. यहाँ पे view और model एक दूसरे के साथ interact नहीं करते, क्यों? Because ultimately take a simple example, user suppose कि किसी भी एक user को, user ने यहाँ पे क्या किया, user user को कोई 5 student का data चाहिए, right? Top 5 student, right from your class, जिनका CPA सबसे highest. तो व्हाट विल हैपन, आपकी जो रिक्वेस्ट होगी वो कहाँ से आएगी, दिस ग्रीन बॉक्स क्यू में से रिक्वेस्ट जाएगी कि मुझे 5 स्टूडेंट का डेटा चाहिए। अब एक्चुअली डेटा आपका कहाँ पे स्टोर्ड है, इट इज स्टोर्ड इन दिस रेड स्क्वायर बॉक्स मॉडल। वहाँ पे एक टेबल होगा, राइट, वहाँ पे स्टूडेंट की लिस्ट होगी, सीपीआई होगा। ओके, तो डेटा आपका ऑलरेडी यहाँ पे रेड मॉडल के अंदर स्टोर्ड है, आपकी रिक्वेस्ट कहाँ से आई है, एक ग्रीन बॉक्स जो व्यू का है वहाँ से रिक्वेस्ट आई है कि मुझे 5 स्टूडेंट के एनरोलमेंट नंबर चाहिए, उस सीपीआई इज हाईएस्ट इन योर क्लास। तो ये जो रिक्वेस्ट आएगी व्यू की वो ब्लू एरो जाएगा कंट्रोलर। राइट, तो कंट्रोलर क्या करेगा, कंट्रोलर के पास यहाँ पे नंबर ऑफ प्रोग्राम्स लिखे हैं। नाउ वन ऑफ द प्रोग्राम्स वेयर इज एवरीथिंग विल बी रिटन, यहाँ पे एक क्वेरी होगी उसका नाम एक प्रोग्राम होगा जहाँ पे क्वेरी लिखी होगी कि हाउ मेनी पर्टिकुलर हाउ टू फाइंड आउट अ सीपीआई। राइट, तो सीपीआई ऑलरेडी आपके मेंशन है, आपने यहाँ पे ऑलरेडी दिया हुआ है कि भाई मुझे 5 स्टूडेंट चाहिए, टॉप 5 स्टूडेंट। तो कंट्रोलर क्या करेगा, इट विल फायर अ क्वेरी एंड रन द प्रोग्राम ऑन द मॉडल। अब जैसे वो मॉडल के ऊपर ये प्रोग्राम रन करेगा तो ऑटोमेटिकली मॉडल के अंदर वहाँ पे सीपीआई होंगे सारे यूजर्स के, राइट, प्लस वहाँ पे उसके एनरोलमेंट नंबर होंगे, तो दोनों में से वो टॉप 5 निकालेगा and those top 5 will be revert back to the controller. अब controller के पास result आ गया, अब controller क्या करेगा, यहाँ पे आप green box में आपने HTML use किया है या फिर कोई दूसरा UI use किया है, तो controller according to that उस UI को आगे present करेगा। This is how user will get his button. Right? तो यहाँ पे जो main आपका logic होगा, right? उसको handle करने का काम करेगा controller. कंट्रोलर ही वो प्रोग्राम है जो क्या करता है, रिक्वेस्ट को हैंडल करेगा, राइट, एंड वो आपको रिस्पॉन्स भी जनरेट करेगा। दैट्स व्हाई कंट्रोलर हियर इन द ब्लू बॉक्स इज कनेक्टेड टू यूआई प्लस लॉजिक। राइट, यू और मॉडल कभी भी एक दूसरे के साथ ट्रैक नहीं करेगा, इट विल बी बोथ हैंडल बाय कंट्रोल। ओके, तो मॉडल का काम होगा डेटा और लॉगिन लेना, व्यू का काम होगा यूजर इंटरफेस दिखाना, और सबसे लास्ट में कंट्रोलर उसका काम होगा जो भी आपके रिक्वेस्ट आई है अकॉर्डिंग टू दैट वो क्या करेगा, आपका आउटपुट जनरेट करके दे देगा। राइट, सो एनीवन हैव अ डाउट इन एमबीसी? इज इट क्लियर एवरीबॉडी? What do you mean by MVC? Okay, fine. So now this is our overview of MVC. Now we will move to the detailed design pattern, right? How this is different in JSF? In JSF, mein MVC kaise use hota hai, right? So here, now we will see the different kind of scale architecture of MVC. तो यहाँ पे आप देख सकते हो, और मेनली यहाँ पे दो रेक्टेंगल, द लेफ्ट हैंड साइड जो आपको रेक्टेंगल दिख रहा है वहां पे लिखा हुआ है मोबाइल एंड कंप्यूटर,
So these are the external devices that user can contact or user can interact with your application, web application. Right? So ये आपका UI का customer का part है जिसके through user आपकी application use करेगा. Fine. Now right hand side आप देख सकते हो यहाँ पे जो figure आपका इसमें पूरा right hand side square है. इसमें different different यहाँ पे component है वो square बने. सबसे पहले हम start करते हैं right hand side. जब भी आपकी कोई भी वेब एप्लीकेशन होगी तो यू नीड डेटा बेस टेक्नोलॉजी स्टोर द डेटा राइट. तो यहाँ पे अपर राइट हैंड साइड कॉर्नर में लिखा हुआ है डेटा. तो दिस इज द एसक्यूएल टेक्नोलॉजी. आप कोई भी यूज कर सकते हो, माई एसक्यूएल यूज करो, माइक्रोसॉफ्ट एसक्यूएल यूज करो या फिर ओरेकल. तो अल्टीमेटली योर डेटा हैज बीन स्टोर्ड इन दिस डेटा करके जो यहाँ पे लिखा हुआ है यहाँ पे आपका डेटा स्टोर होगा. फाइन. नाउ यहाँ पे मेनली जो है बड़ा रेक्टेंगल है उसमें तीन मेन कंपोनेंट. फर्स्ट कंपोनेंट कॉल्ड एज दिस एप्लीकेशन सर्वर जो यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में आप देख सकते हो ये स्क्वायर है. दूसरा जो कंपोनेंट दैट इज योर डेटा बेस एंड द थर्ड कंपोनेंट हियर जो यहाँ पे दिख रहा है स्क्वायर के अंदर वो है JSF लाइब्रेरी एंड टेक्स्ट. तो यहाँ पे आपकी एप्लीकेशन के जो आपका पार्ट है वो तीन पार्ट में डिवाइड है. सबसे पहले है एप्लीकेशन सर्वर जहाँ पे पूरा कोड होता है एप्लीकेशन का. दूसरा है आपकी डेटाबेस टेक्नोलॉजी. हेलो सर, थोड़ा डिस्टरबेंस आ रहा है सर, वॉइस में क्लियरली सुनाई नहीं दे रहा. ओके, नाउ इज इट क्लियर? यस सर. ओके फाइन. सो आई विल रिपीट वन मोर टाइम. ओके, सो फर्स्ट ऑफ ऑल सी एमबीसी के अंदर क्या होगा कि राइट हैंड साइड सॉरी यहाँ पे आपके पास जो आपका पूरा एप्लीकेशन का सर्वर का यहाँ पे है इट विल बी डिवाइडेड इनटू टू मेन रेक्टेंगल. लेफ्ट हैंड साइड जो आप मोबाइल कंप्यूटर देख रहे हो दैट इज विद द कस्टमर. सो कस्टमर उसके थ्रू आपकी एप्लीकेशन के साथ इंटरेक्ट करेगा. एंड नेक्स्ट यहाँ पे जो राइट हैंड साइड पूरा स्क्वायर दिख रहा हो दैट इज योर मेन एप्लीकेशन. अब यहाँ पे आपकी जो मेन एप्लीकेशन है वो भी अंदर तीन पार्ट में डिवाइड है. फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे आप देख सकते हो अंदर का जो रेक्टेंगल है दैट इज कॉल्ड एज एप्लीकेशन सर्वर. नेक्स्ट यहाँ पे अपर राइट हैंड साइड देख सकते हो डेटा दैट इज योर डेटाबेस. जो आपका एसक्यूएल का डेटा होगा या MySQL का डेटा जो भी डेटाबेस होगा वो यहाँ पे स्टोर होगा. और तीसरा जो यहाँ पे देख सकते हो दैट इज कॉल्ड एज JSF लाइब्रेरी एंड टेक्स्ट. अब यहाँ पे क्या होगा कि JSF है वो एक टाइप की लाइब्रेरी है जिसमें ऑलरेडी हमारे टेक्स्ट दिए हुए हैं. जैसे HTML के टैग्स है, XML के टैग्स है, सेम लेवल JSF की भी एक लाइब्रेरी है जहाँ पे सारे टैग्स दिए हुए हैं. सो इट विल बी मेक इजियर फॉर यू टू डेवलप अ यूआई, बेटर यूआई, राइट. सो दिस आर द मेन थ्री कंपोनेंट्स ऑफ योर एप्लीकेशन, एप्लीकेशन सर्वर, डेटा एंड JSF लाइब्रेरी, राइट. नाउ वी विल मूव फॉरवर्ड विद द एप्लीकेशन सर्वर. एप्लीकेशन सर्वर के अंदर क्या होता है? अब एप्लीकेशन सर्वर is you already aware about the application server. अभी हम use करते थे Tomcat Apache, right? NetBeans में by default दिया हुआ है Glassfish. तो ये सारे server का काम क्या होता है? जब भी आपको application develop कर लो तो उसको आपको run करने के लिए आपको कोई server चाहिए, right? Server is a one kind of program जो आपकी सारी request handle करे, जिसके through आपको programs लिखने ना पड़े. So that's why already बने बनाए servers number of available है, right? So you can use the Tomcat Apache which is the widely popular nowadays, right. So application server ke andar jo bhi aapki application run hogi wo within this application server run hogi. So aap Apache use karo, Glassfish use karo, it doesn't matter, right. Har ek application server ka kaam same hoga. Aapki application ko server pe launch karega, then and then using your local host ya to fir agar aapne koi domain purchase kiya hoga to uske upar usko aap launch kar sakte ho, राइट. नाउ एप्लीकेशन सर्वर के अंदर एक साथ कई सारी एप्लीकेशन आप लॉन्च कर सकते हो. तो करंटली हमारे पास एक ही टाइप की एप्लीकेशन है, राइट. आप मोबाइल एप्लीकेशन भी लॉन्च कर सकते हो, आपकी एंटरप्राइज एप्लीकेशन भी लॉन्च कर सकते हो, आप कोई दूसरा सिंपल एप्लीकेशन भी लॉन्च कर सकते हो. तो अभी जो हमारा JSF है दैट इज अ एंटरप्राइज एप्लीकेशन. सो दैट्स वाई यहाँ पे हमने देखा था कि जावा के अंदर देर आर थ्री टाइप्स ऑफ एडिशन. एक है J2SE, एक है J2EE और दूसरा है J2ME. अब ये तीनों वर्जन्स क्या है? जो हम सिंपल जावा यूज करते हैं
विच इज नोन एज इन जनरल हम जो कोर जावा में कोई भी सॉफ्टवेयर डेवलप करते थे या फिर सिंपल जावा प्रोजेक्ट डेवलप करते थे तो वो आता था J2SE के अंदर, इट इज कॉल्ड एज जावा सॉफ्टवेयर एडिशन. नेक्स्ट है J2EE. अब J2EE किसके लिए होता है, जहाँ पे आपका 3-tier आर्किटेक्चर है, MVC है, तो इस टाइप की चीजें अगर आपको डेवलप करनी है तो दैट इज नॉट अ सिंपल सॉफ्टवेयर. ये मल्टी मल्टी क्लाइंट सॉफ्टवेयर है, मल्टी टायर सॉफ्टवेयर है. तो ये सॉफ्टवेयर थोड़े डिफरेंट होंगे एज कम्पेयर टू योर सिंपल सॉफ्टवेयर ए सी. तो ए सी के अंदर ये आप डेवलप नहीं कर सकते, तो दैट्स वाई वी विल रिक्वायर्ड ही योर एंटरप्राइज एप्लीकेशन और एंटरप्राइज सर्वर. तो दैट्स वाई वहाँ पे जो हमारा वर्जन आएगा उसको बोलते हैं एंटरप्राइज एडिशन. तो दैट्स वाई इट इज कॉल्ड एज J2EE. तो अभी हम यहाँ पे जो यूज करने वाले MVC वो किसके अंदर आता है, J2EE के अंदर आता है. तो दैट्स वाई यहाँ पे लिखा हुआ है J2EE. तो ये आपकी जो एप्लीकेशन है वो J2EE की एप्लीकेशन है, राइट. नेक्स्ट, अब J2E नंबर ऑफ फ्रेमवर्क सपोर्ट करता है, जैसे कि स्प्रिंग एक फ्रेमवर्क है, हाइबरनेट एक फ्रेमवर्क है, ऐसा कई सारे फ्रेमवर्क है. अगर आप फ्रेमवर्क को यूज नहीं करते, सिंपल आप अगर सर्वलेट की एप्लीकेशन डेवलप करते हो तो वो भी एक J2EE एप्लीकेशन है. तो यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट काइंड ऑफ वेब एप्लीकेशन है. आप कौन सी वेब एप्लीकेशन डेवलप करना चाहते हो, तो अभी हम एक फ्रेमवर्क यूज कर रहे हैं जिसका नाम है JSF. तो दैट्स वाई यहाँ पे जो आपकी एप्लीकेशन होगी वो होगी JSF वेब एप्लीकेशन. तो दैट्स वाई यहाँ पे तीसरा जो नाम लिखा हुआ है अंदर रेक्टेंगल में वो लिखा हुआ है JSF वेब एप्लीकेशन, राइट. ऑलवेज रिमेम्बर एप्लीकेशन सर्वर होगा वो नंबर ऑफ एप्लीकेशन रन कर सकता है, J2AC भी रन कर सकता है, J2EE भी कर सकता है, और लास्ट जो बचा है J2ME, दैट इज मोबाइल एडिशन, वो तीनों को रन कर सकता है. बट अभी हम एंटरप्राइज 3-tier आर्किटेक्चर बना रहे हैं MVC, दैट्स वाई हमने J2EE चूज किया. अब J2EE के अंदर भी नंबर ऑफ फ्रेमवर्क है, अब हमें कोई भी एक फ्रेमवर्क चूज करना है तो अभी हमने यहाँ पे चूज किया हुआ है JSF. तो दैट्स वाई यहाँ पे तीसरा जो है वो है JSF वेब एप्लीकेशन. ओके, नाउ अब जो इनर आपका यहाँ पे रेक्टेंगल है उसके अंदर आप यहाँ पे चार रेक्टेंगल देख सकते हैं. पहला है कंट्रोलर, उसके बाद है व्यू, और तीसरा है मॉडल, राइट. अब कोई भी MVC होगा, कोई भी आप फ्रेमवर्क ले लो जहाँ पे MVC डिजाइन फॉलो होता है, तो उसमें ये तीन चीजें फिक्स रहेगी, कंट्रोलर, व्यू और मॉडल. ये .NET हो, जावा हो या फिर कोई दूसरी लैंग्वेज, इफ यू आर फॉलोइंग MVC डिजाइन पैटर्न तो हर एक वेब एप्लीकेशन में ये तीन चीजें रहेगी, कंट्रोलर, व्यू और सबसे लास्ट में आता है मॉडल, राइट. अब हम देखेंगे कि ये तीनों में होगा क्या. तो सबसे पहले हम लेते हैं व्यू से. व्यू मींस व्हाट, दिस इज योर UI, जिसके थ्रू यूजर को ये UI दिखेगा और यूजर इसके थ्रू ही आपके साथ कॉन्टेक्ट कर सकता है, राइट. तो आपकी एप्लीकेशन वो यूटिलाइज सिर्फ इस व्यू के थ्रू कर सकता है. अब यहाँ पे JSF के अंदर JSF आपको खुद के पेज भी डिजाइन करना देख सकता है, प्लस इट विल ऑल्सो अलाउ यू टू डेवलप अ JSP पेज. नाउ वॉट इज JSP पेजेस, JSP पेजेस ऑलरेडी जावा के अंदर इनबिल्ट दिए हुए, राइट. तो आपको इसके लिए कोई दूसरी लाइब्रेरी इंपोर्ट करने की जरूरत नहीं. कई बार ऐसा होगा कि जहाँ पे आपको सिंपल सिंपल कॉम्पोनेंट डेवलप करने हैं तो उसके लिए आपको JSF कॉम्पोनेंट की लेने की जरूरत नहीं, JSP वहाँ पे आप लोगे इट विल बी बेटर. अब ये बेटर क्यों है, बिकॉज JSP ऑलरेडी इनबिल्ट है, राइट. तो जब भी आप इसको कंपाइल करोगे और रन करोगे तो इट विल रन मोर फास्टर देन योर 3-tier आर्किटेक्चर ऑफ JS, राइट. सो दैट्स व्हाई यहाँ पे उन्होंने दोनों का पार्टीशन दिया हुआ है कि आप JSP भी पेजेस भी बना सकते हो और JSF कंपोनेंट भी बना सकते हो, दोनों में से कोई भी यूटिलाइज करो, इट इज डिपेंड ऑन. जहाँ पे आप JSP से क्रिएट नहीं कर सकते वहाँ पे JSF यूज करो, अदरवाइज JSP इज बेटर. उसके बाद आता है मॉडल. अब ये मॉडल क्या है, ऑलरेडी मैंने बोला था कि जनरली हमारे पास डेटा दो टाइप का होता है, जो हमारा एक्चुअल डेटा स्टोर होता है वो SQL में स्टोर होता है. तो उसके लिए हमारे पास ऑलरेडी यहाँ पे डेटा राइट हैंड साइड कॉर्नर में दिया हुआ है डेटाबेस टेक्नोलॉजी, जहाँ पे आपका SQL का डेटा स्टोर होता है. बट क्वेश्चन आता है कि हाइबरनेट में हमने देखा था कि डेटा पहले आएगा कहाँ से, आपकी जावा एप्लीकेशन में, राइट. तो जावा एप्लीकेशन में आपके पास कोई चीज़ ऐसी होनी चाहिए जहाँ पे आपका ये डेटा स्टोर होगा. टेक अ सिंपल एग्जांपल कि हमारे पास स्टूडेंट का डेटा है, मेरे पास स्टूडेंट का टेबल है जहाँ पर स्टूडेंट का एनरोलमेंट नंबर स्टोर है, स्टूडेंट का नाम स्टोर है, CPI, SPI, एवरीथिंग इज स्टोर.
राइट, ये माई स्किल टेबल में स्टोर्ड है, राइट। अब यूजर सपोज की कोई एक सॉरी किसी भी एक पर्टिकुलर यूजर को क्या चाहिए कि आई रिक्वायर्ड हाउ मेनी नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हु आर बिलो 6.0, राइट। अब ये इंफॉर्मेशन मुझे कहाँ से आएगी? फर्स्ट ऑफ ऑल ये क्वेरी आपकी आएगी कंप्यूटर या फिर मोबाइल से कंट्रोलर के पास, राइट। अब कंट्रोलर क्या देखेगा कि इसको क्या चाहिए, तो यू विल रिक्वायर्ड द स्टूडेंट हुज पर्टिकुलर सीपीआई इज लेस देन 6.0। तो आपने ऑलरेडी यहाँ पे दे दिया कि भी सीपीआई क्या होना चाहिए, 6.0 से लेस होना चाहिए। तो द फर्स्ट थिंग इज दैट मुझे कि यहाँ पे क्या चाहिए होगा, डेटाबेस के अंदर आपके पास वो टेबल है उसके अंदर आप कॉलम का नाम भी सीपीआई लिखा हुआ है, बट मुझे यहाँ पे कोई एक क्वेरी प्रिपेयर करनी पड़ेगी जो आपके डेटाबेस के ऊपर फायर होगी एंड देन यू विल गेट द फाइनल डेटा, राइट। सो टू प्रिपेयर दैट क्वेरी जो आपने एसपीआई मुझे सीपीआई आपने कंप्यूटर में से आपने मुझे दिया है यूजिंग द यूआई, तो मुझे पहले कहीं ना कहीं इसको किसी वेरिएबल के अंदर स्टोर करना पड़ेगा, then that variable can be utilized to create a query और फिर वो query fire, right? तो यहाँ पे Hibernate में हमने देखा था कि हम bins बनाते थे, right? और which is also called as Pojo class. Hibernate में हमने Pojo class बनाए थे. Actually Pojo class क्या होता है? It is nothing but what? जैसे SQL के अंदर हमारे पास architecture है, उसमें student हमारे table का नाम, उसके अंदर हमारे पास चार column, तो कि भाई enrollment number, student name, CIN, SQL, clear? तो दिस इज द आर्किटेक्चर। अब जो भी आपका जैसे कि नाम होगा तो वो वेयर कैरेक्टर यूज करेगा, एनरोलमेंट नंबर होगा तो इंटीजर यूज करेगा, फिर आपका सीपीए और एफपीए होगा तो उसको फ्लोट में यूज करेगा। अब सेम वे एकदम डेटा को यहाँ पे अगर मुझे स्टोर करना है जावा में, तो व्हाट आई विल रिक्वायर्ड, आई विल रिक्वायर्ड हियर सम क्लास। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, अगर हमने उसको लॉजिक और यूआई के अंदर एक में ही डाल दिया तो देर विल बी ए प्रॉब्लम। तो उन्होंने क्या किया कि हम यहाँ पे भी जैसे वहाँ पे एसक्यूएल में आर्किटेक्चर पूरा अलग है, राइट, सेम वे यहाँ पे हम एक क्लास क्रिएट करते हैं जावा का क्लास, राइट। उस क्लास के अंदर कोई लॉजिक नहीं रहेगा, देर इज ओनली देर इज ओनली क्लास विच इज हैविंग द वेरिएबल। सो टेक अ सिंपल एग्जांपल, जैसे कि वहाँ पे स्टूडेंट हमारा टेबल है, तो स्टूडेंट टेबल की ये हमें यहाँ पे कोई बीन बनाना है, तो हम क्या करेंगे, तो भाई बीन के अंदर पहले हमें जावा का क्लास क्रिएट करके फॉर एग्जांपल यहाँ पे क्लास का नाम ये सेम वही रखते हैं जो हम वहाँ पे रखते हैं स्टूडेंट, राइट। नेक्स्ट, अब वहाँ पे हमारे पास एसक्यूएल के अंदर चार कॉलम, तो यहाँ पे भी हमें चार वैल्यूज हमें स्टोर करने के लिए हमें पे चार वेरिएबल्स लेने पड़ेंगे। तो पहले हम लेंगे एनरोलमेंट नंबर, तो एनरोलमेंट नंबर के लिए हम या तो इंटीजर यूज कर सकते हैं, बट इंटीजर में वो पूरा नहीं आएगा, That's why we will use long integer. Second है, वहाँ पे आपका नाम था उसके लिए हमने वेयर कैरी यूज किया था, तो यहाँ पे वेयर कैरी यूज करना है तो उसके लिए हम क्या करेंगे, वी आर गोइंग टू यूटिलाइज समथिंग एल्स। तो यहाँ पे नाम के लिए हमारे पास ऑलरेडी स्ट्रिंग ऑब्जेक्ट है और दोनों लास्ट में बचे सी पी आई और एस पी आई, तो यहाँ पे दोनों भी फ्लोट हम यूज करेंगे, राइट। तो ये जो क्लास आप क्रिएट करते हैं उसको बोलते हैं बिन्स, राइट। तो ये सारे बिन्स कितने रहेंगे मॉडल्स के, क्लियर। तो व्यू और मॉडल क्लियर हो गया। नेक्स्ट है कंट्रोलर। अब कंट्रोलर में क्या होगा, तो अल्टीमेटली ये जेएसएफ की वेब एप्लीकेशन है, तो जेएसएफ के अंदर स्पेशल काइंड ऑफ सर्वलेट होते हैं। सर्वलेट आर नथिंग बट व्हाट, दिस आर द स्पेशल प्रोग्राम्स विच कैन हैंडल योर व्यू एंड योर मॉडल। तो उसको नाम उन्होंने दिया हुआ है फेसिस सर्वलेट। फेसिस इसके लिए बिकॉज हमारा जो फ्रेमवर्क है उसका नाम ही है जावा सर्वर फेसिस, तो यहाँ पे जो सर्वलेट होंगे उसका नाम भी उन्होंने दे दिया है फेसिस सर्वलेट, राइट। तो फेसिस सर्वलेट क्या होंगे, दिस आर द स्पेशल टाइप ऑफ सर्वलेट जो व्यू और मॉडल को हैंडल करें, राइट। अब यहाँ पे राइट हैंड साइड भी एक देख सकते हो, एक चौथा यहाँ पे रेक्टेंगल बना हुआ है जिसका नाम है फेसिस डैश कन्फिग डॉट एक्सएमएल फाइल। अब ये क्या है, तो हमने देखा था सर्वलेट के अंदर एक हम वेब डॉट एक्सएमएल मैनेज करते थे, राइट। तो वेब डॉट एक्सएमएल में क्या होता था, तो कि जो भी सर्वलेट आप क्रिएट करोगे तो उन सबकी डिटेल्स यहाँ पे होगी, तो यहाँ पे भी सेम वही है। जब भी आप कोई सर्वलेट बनाओगे, बट ये सर्वलेट थोड़ा डिफरेंट है, क्यों डिफरेंट है, बिकॉज ये जेएसएफ का सर्वलेट है, तो दिस इज नॉट अ नॉर्मल सर्वलेट। तो इसके लिए हम इसकी एंट्री वेब डॉट एक्सएमएल में नहीं कर सकते, इसके लिए हमें एक दूसरी एक्सएमएल फाइल चाहिए,
दैट्स व्हाई उन्होंने जो फाइल क्रिएट की उसका नाम दिया हुआ है फेसिस डैश कॉन्फिग डॉट एक्सएमएल. सो दिस इज योर एंटायर एमबीसी डिजाइन पैटर्न फॉर जेएस. सो एनीवन हैव अ डाउट इन दिस डिजाइन पैटर्न ऑफ जेएस? Okay, so can we move forward? Okay, take a simple example. I will show you here a simple manage bin. Can everybody see this thing properly? Is it visible in NetBeans? Okay, just 1 minute. Okay, now is it visible? Okay, fine. Now see here, यहाँ पे हमारे पास क्या है? In SQL, I am having one table, right? Name, उस table का नाम है user, right? So जितने भी हमारे यहाँ पे users होंगे, उन सब के details को store करने के लिए हमने यहाँ पे एक user करके table बनाया हुआ है MySQL पे, right? अब यहाँ पे MySQL में table तो हमने बना दिया, but Java में हमें क्या चाहिए? We need to create a bin जहाँ पे same data आपका store, because जब यहाँ से आप data store करोगे MySQL में, तो वो एक class के through store होना चाहिए. तो हमने यहाँ पे एक क्लास बना दिया. यू कैन सी दैट थिंग द क्लास का जो यहाँ पे नाम है वो नाम है यहाँ पे पब्लिक क्लास यूजर, राइट? नेक्स्ट, अब वहाँ पे जो हमारा MySQL का टेबल था वहाँ पे ऑलरेडी हमारे पास देर विल बी सिक्स फील्ड, यहाँ पे छह कॉलम. सबसे पहला था कि यूजर का आईडी क्या होगा, नेक्स्ट वहाँ पे सेकंड कॉलम का नाम था यूजर नेम, तीसरा था यूजर का ईमेल, चौथा था यूजर पासवर्ड, फिफ्थ वन इज यूजर जेंडर एंड सबसे लास्ट में बचा था यूजर का एड्रेस. तो ये छह हमारे पास कॉलम थे MySQL टेबल, और जो हमारा टेबल का नाम था वो था यूजर अंडरस्कोर इनफो. तो अब हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा कि जावा में हमें वहाँ पे वो एक टेबल है तो उसके रिगार्डिंग यहाँ पे एक क्लास बनाना पड़ेगा. तो हमने यहाँ पे एक क्लास बना दिया. यू कैन सी दैट थिंग क्लास का जो हमारा आईडी है दैट विल बी पब्लिक क्लास, और यहाँ पे नेम रख सकते हो. नाउ इट इज नॉट मैंडेटरी कि आप यहाँ पे जो क्लास यूज करें और वहाँ पे जो क्लास का नाम यूज कर जो एसक्यूएल में है वो दोनों सेम होना चाहिए. इट इज नॉट मैंडेटरी, राइट? दोनों नेम अलग होंगे तो भी चलेगा, बट द मेन थिंग यू नीड टू रिमेम्बर दैट कि आपकी जो एक फाइल होगी कॉन्फ़िगरेशन फाइल मैपिंग फाइल, उस फाइल के अंदर आपको ये मैप करना पड़ेगा कि भाई यहाँ पे जो यूजर नाम का हमारा क्लास है वो एक्चुअली किसके साथ इंटरेक्ट करता है. MySQL के अंदर यूजर अंडरस्कोर इन्फो नाम का टेबल है उसके, राइट? तो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे हम सारे वेरिएबल्स हमें लेने पड़ेंगे. वहाँ पे जो हमारा आईडी था तो उसके लिए हमारे यहाँ पे हमने ले लिया इंटीजर यूजर आईडी. सेकंड, वहाँ पे यूजर अंडरस्कोर नेम था तो नेम को स्टोर करने के लिए हमने यहाँ पे स्ट्रिंग ले लिया. एसक्यूएल में जब भी स्ट्रिंग स्टोर करनी होती है तो दैट टाइम वी आर यूजिंग वेर कैर, बट यहाँ पे हमारे पास जावा में उसके लिए हमारे पास स्ट्रिंग है. तो यू कैन सी हियर स्ट्रिंग नेम, स्ट्रिंग ईमेल, स्ट्रिंग पासवर्ड, स्ट्रिंग जेंडर और स्ट्रिंग एड्रेस. तो हमने यहाँ पे सारे जो वेरिएबल्स है वो हमने ले लिए, तो वहाँ पे सारे कॉलम थे, छह कॉलम थे, यहाँ पे छह वेरिएबल. क्लियर? नेक्स्ट बारी आती है कि बिन के अंदर और क्या होगा. तो अल्टीमेटली ये सारे तो वेरिएबल होंगे, बट ये सारे वेरिएबल्स के अंदर कुछ ना कुछ वैल्यू आपको पास करनी पड़ेगी, या तो कहीं कभी ना कभी वैल्यू आपको इसकी चाहिए होगी. तो ये क्या करोगे आप, कैसे यहाँ पे वैल्यू सेट करोगे, कैसे वैल्यू लेनी है? एक सिंपल एग्जांपल कि मुझे यूजर आईडी बाय डिफॉल्ट पहले MySQL में टेबल खाली होगी, राइट? तो फर्स्ट टाइम आप क्या करोगे, डेटा इंसर्ट करोगे. तो जब आपको डेटा इंसर्ट करना होगा किसी यूजर का तो यू नीड टू प्रोवाइड सिक्स डिटेल. पहले यूजर आईडी प्रोवाइड करो. एक सिंपल एग्जांपल, यूजर आईडी है वन, नेम है सपोज किया अजय,
मेल है @gmail.com, पासवर्ड 123456, सेंडर मेल, एड्रेस है गांधीनगर, राइट। तो ये सारी डिटेल्स पहली बार आप क्या करोगे, उसमें एंटर करोगे। सो हाउ इट इज गोइंग टू बी एंटर्ड, सो दैट टाइम व्हाट वी विल रिक्वायर्ड, हमें यहाँ पे यूजर डिफाइंड फंक्शंस चाहिए, जो कि हम जो वैल्यूज प्रोवाइड करें वो सारी वैल्यूज ये वेरिएबल्स में स्टोर। तो यहाँ पे आप नीचे देख सकते हो, राइट, लाइन नंबर 23 के अंदर तो एक ये मेथड है, राइट। ये मेथड को बोलते हैं हम सेटर एंड गेटर मेथड, राइट। लाइन नंबर 20 से लेके लाइन नंबर 25, तो फर्स्ट वाली है स्ट्रिंग गेट नेम, राइट, वो गेटर मेथड है, और जो हमने लाइन नंबर 23 में दिख रही है सेट नेम, वो है सेटर मेथड। अब ये गेटर और सेटर होता क्या है, तो गेटर क्या होता है कि सपोज कि यूजर ने मुझे बोला कि भाई मुझे कोई स्टूडेंट का नाम चाहिए जिसका एनरोलमेंट नंबर है 42, राइट। तो उस टाइम पे मुझे क्या चाहिए, नाम लेना पड़ेगा, ढूंढना पड़ेगा, पहले तो आपका डेटाबेस आ जाएगा, उसमें से क्वेरी भी आपने फायर कर दी, तो उसमें से मुझे नाम निकालना, तो हाउ आई गेट द नेम। तो उसके लिए हमारे पास हमने ये मेथड बनाई है गेट। तो ये जितने भी आगे आपका गेट लिखा होगा ये सारी गेटर, राइट, गेटर मेथड में, ओके, गेटर मेथड में क्या होगा, गेटर मेथड ये सारी मेथड ऑटोमेटिकली जनरेट होती है, आपको ये करने की जरूरत नहीं है, आपको सिर्फ वहां पे ऊपर सारे आपके वेरिएबल्स लिख देने हैं, राइट। फिर क्या करना है, राइट क्लिक करो, राइट, राइट क्लिक में आप देख सकते हो यहाँ पे एक रीफैक्टर करके, हाँ यहाँ पे आपका रीफैक्टर करके ओपन होगा, और रीफैक्टर के अंदर से आप यहाँ पे यू कैन इंसर्ट गेटर एंड सेटर। तो ये जैसे ही आप गेटर सेटर मेथड यूज करोगे तो ऑटोमेटिकली वहाँ पे जितने भी आपके यहाँ पे आईडी होंगे उन सब के लिए ये सारी मेथड्स ऑटोमेटिकली क्रिएट होगी, आपको ये क्रिएट करने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट लाइन नंबर 23 में यहाँ पे जो मेथड है उसमें देख सकते हो कि ये सेट नेम का काम क्या होगा, क्योंकि भाई आपको किसी का नाम सेट करना है, ठीक है, सिंपल एग्जाम्पल की यूजर का नाम जैसे आपने दे दिया कि भाई अजय उसका नाम, तो आप यहाँ पे प्रोवाइड करोगे राइट पैरामीटर, तो दैट्स वाई ये जो मेथड होगी उसमें ब्रैकेट में जो आपने देखा होगा यहाँ पे स्ट्रिंग नेम लिखा हुआ है, तो अल्टीमेटली यूजर आपको नाम प्रोवाइड करेगा, तो यूजर ने नाम दिया अजय, तो वो अजय नेम में पड़ा हुआ है, उसको हमें कहाँ पे कॉपी करना है, दिस डॉट नेम क्या। अब यहाँ पे जिन लोगों को नहीं पता कि दिस डॉट नेम क्या है, तो फर्स्ट थिंग यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे दो टाइप के वेरिएबल, एक आपका एक्चुअल वेरिएबल जो लाइन नंबर 14 में है उसका नाम है नेम, राइट, और दूसरा वेरिएबल जो आप लाइन नंबर 23 में देख सकते हो यहाँ पे ब्रैकेट क्या, राइट। तो यहाँ पे क्या है, दोनों के वेरिएबल का नाम सेम, तो कंपाइलर को कैसे पता चलेगा कि ओरिजिनल कौन सा है, तो दैट्स वाई हमने यहाँ पे लिखा हुआ है दिस डॉट, इसका मीनिंग क्या है कि ये जो नेम है वो इसका नेम, राइट। यहाँ पे अगर आपको ये कंफ्यूजन हो रहा है तो व्हाट यू कैन डू, यू कैन ऑल्सो राइट डाउन लाइक दिस, यहाँ पे आप से भी लिख सकते हो, आपने जो अजय नाम प्रोवाइड किया वो एन में स्टोर होगा, एंड देन वो नाम कहाँ पे जाएगा, नेम क्या, बट एक्चुअली जनरली रियल रियल वर्ड दे आर नॉट लाइक दिस बिकॉज़ ये ऑटोमेटिकली जनरेट होती है, दैट इज द राइट। तो यहाँ पे देख सकते हो कि हर एक के लिए, हर एक आईडी के लिए एक गेटर मेथड होगी, एक सेटर मेथड होगी, ये ईमेल के लिए भी गेट एंड सेट है, पासवर्ड के लिए भी गेट एंड सेट है, जेंडर के लिए भी गेट एंड सेट है, सिमिलर वे एड्रेस के लिए भी गेटर एंड सेट है, एंड देन अवर क्लास एंड। तो जब आप ये पूरा प्रोग्राम देखोगे तो यू कैन सी दैट कि यहाँ पे सारे वेरिएबल्स है, एंड उस वेरिएबल्स की वैल्यू सेट करने के लिए या तो फिर गेट करने के लिए हमारे पास मेथड है, यहाँ पे दूसरा कोई भी लॉजिक। तो ये आपका क्लास है इट इज सिमिलर टू द माई एसक्यूएल टेबल, राइट, सो दैट्स वाई दिस इज कॉल्ड एज बीन। तो जिन लोगों को नहीं पता कि बीन क्या होता है, तो बीन इज अ सिंपल टाइप ऑफ जावा क्लास जिसके अंदर वेरिएबल्स होते हैं और उस वेरिएबल्स की वैल्यू गेट करने के लिए या फिर सेट करने के लिए मेथड्स होती है, राइट। दिस थिंग इज सिमिलर टू पोजो क्लास इन हाइबरनेट, हाइबरनेट में हम इसी टाइप का क्लास क्रिएट करते हैं बट उसको नाम देते हैं पोजो क्लास, राइट। बाकी ये दोनों चीजें सेम, इसमें कोई भी डिफरेंस नहीं, ओके। Now we will move forward with the main part of JSF, that is JSF processing lifecycle.
अभी मैं आपको बता देता हूँ कि वी विल सी द ओवरव्यू ऑफ जेएसएफ लाइफ साइकिल इन डिटेल, वी विल सी इन द नेक्स्ट सेक्शन, राइट। तो फर्स्ट, जेएसएफ वर्क कैसे करता है? तो कोई भी फ्रेमवर्क की एक फिक्स लाइफ साइकिल होती है एंड दे आर फॉलोइंग द सेम लाइफ साइकिल एवरी टाइम, राइट। तो यहाँ पे अभी मैं आपको एक पर्टिकुलर उसकी लाइफ साइकिल बता देता हूँ, तो यू विल बेटर अंडरस्टैंड जेएसएफ। अब जनरली जेएसएफ की लाइफ साइकिल में सिक्स फेज है, राइट। टोटल इसके छह फेज है। यहाँ पे आप देख सकते हो एक छह फेज एक लाइन फॉलो करते हैं। सबसे पहली चीज, यूजर जब भी कोई रिक्वेस्ट करेगा तो यूजर के पास से रिक्वेस्ट आएगी। तो ऊपर आप देख सकते हो वहां पर लिखा हुआ है रिक्वेस्ट। तो यूजर टेक ए सिंपल एग्जांपल, जैसे अभी हमने बोला था, यूजर ने बोला कि व्हाट आई विल रिक्वायर्ड, आई विल रिक्वायर्ड टॉप फाइव स्टूडेंट जिनके सीपीआई सिक्स से ज्यादा है, या तो फिर आई विल रिक्वायर्ड द टॉप 10 स्टूडेंट जिसके हाईएस्ट नंबर ऑफ केटीज, राइट। तो हाउ विल गेट दिस डेटा? तो दैट टाइम यू कैन, यूजर ने आपको रिक्वेस्ट किया हुआ है, तो सबसे पहली चीज वो रिक्वेस्ट किसके पास आएगी? तो सबसे पहले वो रिक्वेस्ट आएगी आपके व्यू के पास। तो व्यू के पास जैसे ही वहां पे रिक्वेस्ट आई, तो रिक्वेस्ट वो क्या करेगा, तो भाई व्यू तो डायरेक्टली जो भी रिक्वेस्ट आई वो डायरेक्टली अपने आगे जो कंट्रोलर होगा उसको वो फॉरवर्ड कर देगा कि भाई यहाँ पे यूजर के पास से ये रिक्वेस्ट आई है एंड यू नीड टू प्रोवाइड मी दिस पर्टिकुलर डेटा, राइट। तो अब ये कंट्रोलर क्या करेगा, तो कंट्रोलर के पास सारे प्रोग्राम्स लिखे होंगे, राइट। तो वो क्या करेगा, जो भी आपकी पर्टिकुलर आपने रिक्वेस्ट की है तो वो रिक्वेस्ट को पहले अप्लाई करेगा एंड इट विल फाइंड आउट अ प्रॉपर पर्टिकुलर प्रोग्राम। जैसे कि अभी आपने रिक्वेस्ट की है एसपीआई के लिए, तो एसपीआई के लिए जो भी क्वेरी लिखी होगी उसको सर्च करेगा, राइट। देन इट विल टेक योर वेरिएबल, जैसे कि आपने वहाँ पे दिया हुआ है वैल्यू कि भाई मुझे 6.0 सीपीआई के ऊपर के लोग चाहिए, या तो फिर जो मैक्सिमम केटीज है, राइट, केटीज की जो वैल्यू है उसमें जो सबसे टॉप 5 है वो चाहिए। तो वो क्या करेगा, ये सारे जो आपने वैल्यूज दिए है, दिस वैल्यूज इट इज गोइंग टू बी अप्लाई विद योर क्वेरी। जैसे ये क्वेरी हो जाएगी, राइट, देन दे विल मूव फॉरवर्ड विद द थर्ड स्टेप व्हिच इज कॉल्ड एज प्रोसेस वैलिडेशन। अब ये प्रोसेस वैलिडेशन क्या होता है, तो फिर भाई आपने यहाँ पे जैसे कि ट्रांजेक्शन तो आपने दे दिया कि भाई मुझे 6.0 सीपीआई वाले चाहिए, राइट। तो वो चेक करेगा कि इज इट वैलिड और नॉट, बिकॉज हमने देखा था कि जब भी हम कोई प्रोग्राम जेडीबीसी में रन करते हैं या फिर कहीं पे भी दूसरी जगह पे रन करते हैं, सो एट दैट टाइम अगर आपकी क्वेरी सही नहीं होगी या तो फिर कोई प्रॉब्लम होगा तो वो एक्सेप्शन जनरेट करता है, राइट। एक सिंपल एग्जाम्पल यहाँ पे ही देख लो कि हमारे पास जो हमारा टेबल था स्टूडेंट का, उसमें चार ही कॉलम, विच आर द फोर कॉलम, पहले था, पहली कॉलम थी एनरोलमेंट नंबर, दूसरी कॉलम थी नेम, तीसरा था सीपीआई और चौथा था एसपी, राइट। अब यहाँ पे आप सपोज कि कोई एक डेटा इंसर्ट करना चाहते हो, आपने रिक्वेस्ट भेजी कि भाई आई वांट टू इंसर्ट द न्यू स्टूडेंट डेटा, राइट। अब ऑलरेडी टेबल के अंदर तो चार ही टाइप के डेटा हो लेगा, राइट। अब जब आपने रिक्वेस्ट की तो बाय मिस्टेकली यू हैव प्रोवाइड 5 डेटा, राइट। आपने एनरोलमेंट नंबर भी दे दिया, यू हैव गिवन द पर्टिकुलर कस्टमर सॉरी स्टूडेंट नेम, आपने सी पी आई एस पी आई और एक वैल्यू दे दी, या तो फिर टेक अ सिंपल एग्जाम्पल, आपने बाई मिस्टेक ली जो एस पी आई सी पी आई में फ्लोट वैल्यू थी उसकी जगह पे आपने स्ट्रिंग दे दी, या फिर एनरोलमेंट नंबर में जो हमारे पास इंटीजर था उसकी जगह पे आपने टेक्स्ट दे दी, राइट। तो प्रॉब्लम क्या होगा, क्रिएट और रिस्टोर भी फर्स्ट स्टेप में वो प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करेगा, सेकेंड में भी क्रिएट नहीं करेगा, बट जैसे ही वो आगे यहाँ पे प्रोसेस करेगा आपकी रिक्वेस्ट को, तो दैट टाइम वो क्या करेगा, क्योंकि तो भाई आपने जो वैल्यू दी है वो डायरेक्टली इंसर्ट करना चाहेगा एनरोलमेंट नंबर के, राइट। बट ऑलरेडी एनरोलमेंट नंबर तो वहाँ पे दिखाएगा कि भाई ये तो इंटीजर है, राइट, और जो डेटा आप पास कर रहे हो वो आपका स्ट्रिंग है, तो वहाँ पे आपकी क्वेरी मिसमैच हो एंड इट विल जनरेट एन एक्सेप्शन। सो दैट्स व्हाई वहाँ पे पहले क्या होता है, तो कि वो वैलिडेट करते हैं कि आपका ऑपरेशन राइट होगा या नहीं होगा, तो वो दोनों की जो आपकी पर्टिकुलर डेटा टाइप है वो मैच करते हैं, तो वो होता है थर्ड फेज में प्रोसेस वैलिडेशन। नाउ व्हाट इज दिस प्रोसेस वैलिडेशन, खत्म होने के बाद कि भाई एक बार यहाँ पे वो वैलिडेशन खत्म हो जाए कि भाई कोई प्रॉब्लम नहीं है प्रोसेस में, देन इट विल गिव टू द नेक्स्ट फेज। अब नेक्स्ट फेज में क्या होता है कि अपडेट द मॉडल बेस। अब एक सिंपल एग्जाम्पल, आपने एनरोलमेंट नंबर भी राइट दिया हुआ है, यू नो प्रोवाइड द करेक्ट यूजर नेम,
यू नो प्रोवाइड द फ्लोट वैल्यूज इन एमसीपी है, तो यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है. तो आपकी जो क्वेरी होगी वो सक्सेसफुली फायर्ड होगी, और जैसे ही वो सक्सेसफुली फायर्ड होगी तो क्या होगा, आपका जो डेटाबेस होगा इट विल चेंज द वैल्यू. तो अगर वहाँ पे 500 रोज होगी इंस्टेड ऑफ दैट, आप जो 6 आपने न्यू डेटा प्रोवाइड किया है वो वहाँ पे इंसर्ट हो जाएगा. तो यहाँ पे क्या होगा, आपका जो मॉडल होगा वो अपडेट हो जाएगा. अब एक बार सक्सेसफुली आपका मॉडल अपडेट हो गया राइट, तो ऑटोमेटिकली इट विल रन द इनवोक द एप्लीकेशन. अब इनवोक क्या होता है कि JDBC हमने देखा था कि JDBC में बाय डिफॉल्ट ऑटो कमिट होता है. व्हाट इज ऑटो कमिट, एवरी टाइम जब भी आप कोई क्वेरी फायर करते हो तो एट दैट टाइम वो ऑपरेशन पहले टेम्पररी होता है राइट. अगर आपको एक्चुअली उसमें डेटाबेस में उसका चेंज देखना है देन आपको कमिट करना पड़ता है. जब तक आप कमिट नहीं करोगे तब तक वो टेम्पररी डेटा में स्टोर, सॉरी इट इज द पर्टिकुलर चेंज इट विल बी इन अ टेम्पररी डेटाबेस. इसका अगर सिंपल एग्जाम्पल दू तो टेक अ सिंपल एग्जाम्पल कि आपके पास कोई एक डॉकेट्स की फाइल है राइट, ऑलरेडी उसमें डेटा लिखा हुआ है राइट. आपने उस फाइल को ओपन किया राइट, नाउ दो या तीन लाइन को आपने डिलीट कर दिया. अब अगर आप उसको क्लोज करोगे विदाउट सेविंग तो ऑटोमेटिकली नेक्स्ट टाइम जब ओपन करोगे तो जो आपने दो लाइन डिलीट की थी वो वहीं पे होगी. व्हाई, बिकॉज आपका जो ऑपरेशन था वो टेम्पररी उसमें डिलीट हुआ है बट एक्चुअली वो सेव नहीं हुआ था. तो कमिट बटन भी सेव का ही काम करता है. जब तक आप वहाँ पे कमिट नहीं करोगे तो जो भी आपने वहाँ पे ट्रांजेक्शन किए होंगे उसकी रियल टाइम में डेटाबेस के टेबल में इफेक्ट नहीं आएगा राइट. तो दैट्स व्हाई यहाँ पे जरूरी है कि आप एप्लीकेशन को इनवॉक करो. अब एप्लीकेशन जैसे ही इनवॉक होगी तो क्या होगा, मॉडल जो होगा और ओरिजिनल डेटाबेस होगा उसमें भी चेंज हो जाएगा, जो आपका फाइनल आउटपुट है वो भी जनरेट हो जाएगा एंड देन दैट आउटपुट विल बी गोज टू द लास्ट स्टेप ऑफ JSF कॉल्ड एज रेंडर रिस्पॉन्स. अब मुझे यहाँ पे मिल तो आपकी क्वेरी फायर हो गई, उसमें से रिजल्ट भी मिल गया कि भाई ये 5 स्टूडेंट है जिसके SPI सबसे हाईएस्ट है और CPI सबसे हाईएस्ट है राइट. बट अल्टीमेटली जो आपका यहाँ से आउटपुट जाएगा वो तो यूजर तो सिर्फ HTML पेज में उसको देख सकता है राइट. और आपका जो यहाँ पे आउटपुट आया हुआ है वो आउटपुट किसमें होगा, या तो SQL टेबल में होगा या तो फिर जावा के अंदर लिस्ट में होगा. तो हमें क्या करना पड़ेगा, उसको HTML फॉर्मेट में कन्वर्ट करना पड़ेगा. So that will be done by the sixth step, which is called as render response. So render response का काम क्या होता है, आपका जो output है उसको proper format में वो convert करे, HTML हो या तो फिर कोई दूसरा format हो, and then it will send this response to the user. So जैसे ही user को response मिलेगा, user can see this thing in the regular format, right? So ये है JSF की complete life cycle, right? So next time वी विल सी दिस थिंग इन मोर डिटेल, यहाँ पे वो स्टेप बाय स्टेप रन कैसे होती है राइट, और इसको हम रन कैसे करें. ओके, इज इट क्लियर टू एवरीबॉडी? सो वंस व्हाट यू नीड टू डू हियर, यू कैन जस्ट गो थ्रू द JSF PPT राइट, ट्राई टू लर्न व्हाट इज द MVC राइट एंड व्हाट आर द mean 6 pages. Okay, so once this thing is clear and MVC is clear, then you can easily understand what do you mean by JSF and how you can interact with your JSF. And one more thing is that always use NetBeans 8.2, because NetBeans 8.2 ke andar already ye sare frameworks diye hue hain, to aapko koi bhi cheez extra install karne ki zarurat nahi. Okay, is it clear to everybody? Hello. All of you can hear me properly?
हेलो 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 हेलो। हाँ तो इज इट क्लियर टू एवरीबॉडी जेएसएफ लाइफस्टाइल सर ओके फाइन। यस सर। तो नाउ व्हाट वी विल डू हियर टुडे वी विल स्टॉप हियर इन नेक्स्ट लेक्चर वी विल से दिस थिंग इन डिटेल ओके ओके सर। ओके।